Hello learners, I am Dr. Vinita Nand and I work as assistant professor in Maharaja Surajmal Institute. The topic that I am going to cover with you today is learning and teaching, nature, relevance and relationship. तो इसमें how we would go about this lecture is that सबसे पहले हम बात करेंगे teaching, then we talk about its concept, teaching है क्या, and then relevance, that is इसकी importance क्या है. Likewise, we'll come to learning. Learning में हम बात करेंगे the definition of learning, what is learning, then the importance of learning, क्या है importance learning की, and finally we will talk about the relationship, how these two concepts of teaching and learning are related to each other. Okay, so let us begin with teaching. सबसे पहले हम बात करेंगे teaching की. तो teaching आप सारे pupil teachers हो, all of us are aware of what is teaching. So teaching basically is causing to learn, that is it is one person in relation to another person or a group of persons, that is ek teacher ek student ya ek teacher and a number of students. Of course there can be team teaching also, so there can be more than one teacher also, but here we would restrict ourselves to one teacher classroom. Okay, so it is a process where one individual teaches or instructs other individual or a group of individuals. It is an act of imparting instructions if we talk in terms of formal situation, imparting instructions. और आप सबको पता है कि टीचिंग जरूरी नहीं है फॉर्मल हो, टीचिंग फॉर्मल इनफॉर्मल किसी भी तरीके से हो सकती है, लाइकवाइज लर्निंग. नाउ अगर हम डिक्शनरी मीनिंग देखें कि क्या है टीचिंग का, सो अकॉर्डिंग टू द डिक्शनरीज टीचिंग is something that causes someone to learn or understand something by example or experience. Jackson ne ek definition di hai. According to Jackson teaching is a face to face encounter between two or more persons, one of whom intends the others to change their behavior in a certain way. That is the teacher is making efforts to bring certain changes in the behavior of the children. So it is face to face encounter. Okay, face to face encounter between whom? It is a face to face encounter between the teacher and the students, where one is causing the others to learn, between teacher and students. Okay, now the another definition that is given here is given by Hugh and Duncan. Now according to this definition, okay, first I am reading out, teaching is an activity with three phases. Now what are these three phases? And all of us do it. First we plan, then we go to the classroom and instruct, and finally we evaluate. In evaluation basically we think about मैंने कैसा पढ़ाया, मेरे ऑब्जेक्टिव्स अटेन हुए कि नहीं, बच्चे समझ पा रहे थे कि नहीं, वो मेरे पास साथ इंटरेक्ट कर पा रहे थे कि नहीं, वेदर दे वर ऑन द सेम लेवल एज मी. ओके, सो अकॉर्डिंग टू ह्यू एंड डंकन टीचिंग इज एन एक्टिविटी इन्वॉल्विंग द फॉलोइंग फेजेस. सो वन इज द फर्स्ट वन इज करिकुलम प्लानिंग, दैट इज द प्लानिंग फेज, जहां आप सारी स्ट्रेटेजीज मेथड सब कुछ डिसाइड करते हो, करिकुलम प्लानिंग फेज. सेकेंड वन इज योर instruction imparting or interactive phase, instruction imparting or interactive phase. And जैसे मैंने आपको बताया, कभी भी if we don't evaluate our students that whether they have learnt or not, or if we do not reflect on our own way of teaching, we would never say that the teaching is completed. So the third part is evaluation phase. Evaluation. So these are the phases that the teaching process consists of. Another thing that we talk about is nature and characteristics of teaching. क्या है जिसको हम teaching कहते हैं, उसके क्या characteristics हैं and क्या उसके nature कैसी है. Okay, like we said, we will talk about nature and relevance. So nature and characteristics में हम सबको पता है that teaching is a social process, because आपको कम से कम दो लोग जरूर चाहिए if teaching has to take place. A single person can never
cause any teaching to take place. So it is a social and cultural process. Of course, culture has lot to do with how a teacher teaches. हम अपने culture के हिसाब से पढ़ाते हैं. What is done, what is not done, and all that. So first of all, it is a complete social process. It is a complete. It is complete in itself. Social process. It is a complete social process. That is. When we say social, that means it is for society. So it is by and for society. Just as the society is not stable, it is ever evolving. So is teaching, and teaching is highly dependent upon the cultural and social scenario and the conditions where it is taking place. That is, it is giving or imparting information. It is imparting information. The main aim of teaching is to impart information to the, that is, pass on the information that the teacher has to the students that he or she is dealing with. That is, communication is an integral part. And what communication? Communication of information and knowledge. So when I say it is an interactive process, that means interaction between students and teachers. And interaction ki bahut zyada zarurat hoti hai classroom mein, because it is essential for guiding the students. For their progress and for attainment of objectives, we need to continuously interact. And it is not just the teacher who has to ask questions. Interaction means the questions should come from students as well. Now the fourth one is, it is a process of development and learning. Process of development. There has to be development of the learners. Okay, process of development and learning. So जब जब टीचिंग होगी बच्चों की नॉलेज में, बच्चों की ग्रोथ, द कॉन्सेप्ट दैट दे आर अंडरस्टैंडिंग, देयर हैज टू बी डेवलपमेंट इन ऑल दीज एस्पेक्ट्स. नाउ द नेक्स्ट वन इज, इट कॉजेज चेंजेस इन बिहेवियर. ओके, कॉजेज, अगर हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं एंड वी टेल देम सर्टेन थिंग्स, दैट इज दिस इज हाउ इट शुड बी डन, बट देयर इज नो चेंज इन देम. ओके, कॉजेज चेंजेस इन बिहेवियर. तो क्या आप कहोगे कि आपकी टीचिंग उनको समझ में आई या उन्होंने उसको अप्लाई किया अपनी लाइफ में? सो चेंज इन बिहेवियर इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द टीचिंग टू बी कंप्लीट एंड सक्सेसफुल. नाउ एज वी ऑलवेज से, इट इज एन आर्ट एज वेल एज अ साइंस. इट इज अ साइंस. ऑल ऑफ अस अंडरस्टैंड व्हाई, बिकॉज देयर आर सर्टेन स्टेप्स दैट वी हैव टू फॉलो, देयर आर सर्टेन प्रोसीजर्स दैट आर टू बी followed in order to plan, in order to interact in the classroom or carry out the teaching, and then finally when the process of evaluation is taking place. But how is it an art? Why is it an art? Because no matter how much you plan, the classroom situations are you know, out of your control. What you expect, the situation might be different from that. Main soch ke gayi hu ki main apni class mein aise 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 इस पर्टिकुलर तरीके से पढ़ाऊंगी, बट क्लासरूम सिचुएशन में किसी बच्चे की तबीयत खराब हो गई या किसी बच्चे ने एक ऐसा क्वेश्चन पूछा जिसमें बहुत ज्यादा क्लैरिटी है, मुझे लग रहा है कि उस बच्चे को नहीं आई, सो आई हैव टू कीप माय प्लानिंग असाइड और पहले उस बच्चे की जो सिचुएशन है उसको केटर करना पड़ेगा, या जो उसके क्वेश्चन है, क्योंकि जब तक एक पर्टिकुलर बच्चा या अ सेट ऑफ स्टूडेंट्स वो नहीं समझेंगे मैं क्या पढ़ा रही हूँ, मेरे आगे बढ़ने का कोई फायदा नहीं. सो आई कैन नेवर मोस्टली मैं इस चीज के ऊपर स्ट्रेस नहीं कर सकती कि ये मेरी प्लानिंग है तो मुझे इसी हिसाब से चलना है. सो इट इज एन आर्ट, इट इज इंडिविजुअल टू एवरीबडी हाउ यू आर गोइंग टू डील विद अ गिवन सिचुएशन. सो इट इज एन आर्ट एंड इट ऑलवेज डिफर्स फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर. अनदर थिंग इज, टीचिंग इज ऑब्जर्वेबल, मेजरेबल एंड मॉडिफाइबल. कैसे होती है? ऑब्जर्व तो हम कर ही सकते हैं, ऑब्जर्वेबल. आप अपने को भी ऑब्जर्व कर सकते हो. हाउ? आप अपनी टीचिंग को रिकॉर्ड कर लो, करवा लो, एंड देन रिफ्लेक्ट अपॉन इट. सो इट्स ऑब्जर्वेबल, मेजरेबल. अगर आप कुछ इसके सेट पॉइंटर्स रख लो कि ये चीज मुझे देखनी है कि कैसे हुई है, देन यू सी कि वो चीजें हुई या नहीं. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज, इट इज मॉडिफाइबल. तो अगर मुझे लगता है कि मैंने अपनी क्लास में, आई टॉट इन माई क्लास एंड आई फील समवेयर कि बच्चों को नहीं समझ में आई है कुछ चीजें, और वेन आई रिफ्लेक्टेड आई थॉट कि ये मेरा जो टीचिंग प्रोसेस था या जो मेरा टीचिंग मेथड था, दैट डिड नॉट सूट द नीड्स ऑफ द स्टूडेंट्स इन दैट गिवन क्लास, तो आई हैव टू मॉडिफाई माई वे ऑफ टीचिंग. मुझे वो चेंजेस अपनी टीचिंग में लाने पड़ेंगे जो कि बच्चों की नीड्स को सूट करें. लाइक वाइज इट्स अ स्किल्ड ऑक्यूपेशन. डू यू एग्री?
इट्स अ स्किल. क्या कोई भी पर्सन टीचिंग कर सकता है? कैन एनीबडी टीच? आर टीचर्स बोर्न और आर दे मेड और बोथ? ये बहुत सारी चीजें हैं जो हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हैं टाइम टू टाइम सोचनी, और इन पे वी नीड टू पॉन्डर अपॉन दिस क्वेश्चन. सो येस, इट इज अ स्किल्ड ऑक्यूपेशन. दैट इज वाई वी आर डूइंग दिस कोर्स, यू नो ऑल ऑफ यू, बिकॉज हमें मुझे आता है पढ़ाना, लेकिन क्या मैं बच्चे की नीड्स को समझ सकती हूँ या नहीं, क्या मैं बच्चे के लेवल पे आ रही हूँ कि नहीं, द मेथड्स दैट आई हैव चोजन वो बच्चे की एज के हिसाब से है या नहीं. सो देयर आर सो मेनी थिंग्स अबाउट मेथड्स, टेक्निक्स, स्ट्रेटजीज. देन आई नीड टू अंडरस्टैंड द क्लासरूम डायनेमिक्स. मेरी क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, सबकी नीड्स अलग अलग है, सो टू केटर टू देम. And of course, evaluation techniques. So it is indeed a skilled occupation, जहाँ पे the person who is teaching should be trained. And the last one is it facilitates learning. Okay, it facilitates learning. It facilitates learning. तो learning हमको हमेशा complement करता है, learning को हमेशा help करता है teaching. Okay, so now we come to relevance. So, अगर हम टीचिंग के रेलिवेंस की बात करें तो इट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू स्टूडेंट एंगेजमेंट एंड मोटिवेशन. आप कितना अच्छा पढ़ा रहे हो, आप क्या टूल्स यूज कर रहे हो, आप क्लास में कितने बच्चों के साथ डेमोक्रेटिक हो, कितना उनको आप स्कोप दे रहे हो पूछने का, आपसे ओपन होने का, आस्किंग द क्वेरीज, आस्किंग देयर कंसर्न्स. सो आपकी टीचिंग इन सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती है. टीचर्स हु आर स्किल्ड एट कम्युनिकेशन, देखो क्या क्या चीजें एक टीचर को चाहिए. कम्युनिकेशन चाहिए अच्छी, क्लासरूम मैनेजमेंट चाहिए, अप्रोप्रिएट टीचिंग टेक्निक्स चाहिए. इन सब से आप एक पॉजिटिव लर्निंग एनवायरनमेंट क्लास में क्रिएट कर देते हो. व्हेन यू क्रिएट सच लर्निंग एनवायरनमेंट इन द क्लासरूम, देन एंड यू हैव थॉरो कंटेंट नॉलेज, तो आप जो कंटेंट क्लास में डिलीवर करोगे विद द हेल्प ऑफ गुड कम्युनिकेशन, टीचिंग एड्स और बहुत सारी चीजें आपकी, यू आर स्किलफुल, यू हैव गुड ट्रेनिंग, and then your teaching would be completed in a very skillful and effective manner. So importance of learning, importance of teaching. तो जब हम importance of teaching में क्या क्या चीजें आती हैं, importance of teaching में कुछ points हैं जो हम बात करेंगे. So सबसे पहला point है that it helps the students, it helps the learners to prepare for life, prepares learners for life. वही लर्निंग, वही टीचिंग सक्सेसफुल है जो कि बच्चे लाइफ में अप्लाई करें, यानी कि आप उनको उनकी एप्लीकेशन ही ना बताओ कहाँ पे है. इफ द स्टूडेंट्स वुड अंडरस्टैंड कि इसकी एप्लीकेशन मेरी लाइफ में कहाँ कहाँ है, देन दे वुड टेक इंटरेस्ट, एंड विद गुड टीचिंग गुड लर्निंग वुड टेक प्लेस. सो प्रिपेयर लर्निंग फॉर लाइफ. ओके, सेकेंड वन इज गुड टीचिंग ऑलवेज गिव्स गाइडेंस. ये जरूरी नहीं है कि आप हर चीज पढ़ाओ, जरूरी नहीं है कि आप हमेशा बच्चे के साथ रहो. उसको यू कैन ऑल्सो मोटिवेट देम टू लर्न, यू शुड गाइड देम. दैट इज आप उनको डायरेक्शन दिखा दो, गिव देम द रिसोर्सेज, क्रिएट द सिचुएशन एंड मेक देम लर्न देमसेल्फ. सो अ गुड टीचिंग इज ऑल्सो अबाउट गिविंग गाइडेंस अबाउट हाउ टू लर्न रादर देन वॉट टू लर्न. एंड देन द थर्ड वन इज अगर आप बच्चे में नॉलेज के लिए एक एंथुजियाज्म, एक क्यूरोसिटी ला सकते हो, देन आई वुड से दैट योर टीचिंग इज वेरी गुड. दैट इज इंस्टिलिंग अ जेस्ट फॉर लर्निंग इज इंस्टिलिंग अ जेस्ट फॉर लाइफ. दैट इज वो एंथुजियास्टिक है लर्न करते हुए, दैट इज ब्रिंग्स एंथुजियाज्म, दैट इज जेस्ट फॉर लर्निंग. तो वही टीचिंग सक्सेसफुल है जो बच्चों में एक एंथुजियाज्म लाएगी लर्निंग के लिए. देन द फोर्थ वन इज helps achieve desired goals. जब भी हम लर्निंग की प्लानिंग करते हैं, सबसे पहले हम कुछ ऑब्जेक्टिव्स और एम्स बनाते हैं, और गुड टीचिंग वुड ऑलवेज हेल्प्स इन अटेनिंग दीज ऑब्जेक्टिव्स, अटेनिंग गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स. ओके, देन द फिफ्थ वन इज इट हेल्प्स डेवलप स्टूडेंट्स पर्सनैलिटी. हाउ? बाय कॉन्स्टेंट सपोर्ट, बाय कॉन्स्टेंट गाइडेंस, मोटिवेशन. So helps in development of personality. ठीक है, जहां पर बच्चा गलत जा रहा है वहां पर बच्चे को चेक करना, so that
he can differentiate right from wrong. Then these and many others, but बहुत सारे evidences हैं, examples हैं. All the evidence from different education systems across the world show that the most important factor in determining how well children do is in the quality of teachers and teaching. कि किसी भी nation के बच्चे उतना ही अच्छा करेंगे जितना उसकी teachers और teaching का level होगा. Okay? So with this we come to okay. So next we come to learning. Learning. First of all, I'll give you a few definitions of learning. So आप कोई भी दो या एक या दो याद कर लीजिएगा. Then there is a general definition which talks about a number of key terms which are very important to learn the concept of learning. So first of all, definition is given by EAP. EAP. Now according to this definition, learning is a change in the individual following upon changes in the environment. कि जब environment में changes होते हैं तो उसकी वजह से behavior में क्या changes होते हैं, that is learning, because we need to make those changes in order to adapt. Crow and Crow has given another definition. According to this definition, learning is the acquisition of habits, knowledge and attitude. तो जब आपने कोई नई habits develop की हैं, सीखी हैं, कोई नई skills सीखे हैं, कोई नई knowledge या attitude सीखे हैं, that is when we say some learning has taken place. Likewise, Charles E. Skinner, Charles E. Skinner has given another definition. According to this definition, learning is the process of progressive behavior adaptations. कि जब हम अपने behavior को इस हिसाब से adapt करते हैं कि there is improvement in our life. Now, सबसे ज्यादा जो हम definition की बात करते हैं, which talks about very important key terms of learning, that is, learning is any relatively permanent change in behavior as a result of practice and experience. अब इसमें क्या क्या key terms हैं, that is very important. So first I need to write this definition. So it is, learning is any relatively permanent. Relatively permanent का क्या मतलब है? Relatively permanent change. तो आई गई हमारे behavior में, but why do we say relatively permanent change in behavior? As a result of practice or experience. Okay, ये हमारा दूसरा important चीज है, as a result of practice or experience. So relatively permanent को सबसे पहले ले लेते हैं. Relatively permanent means ऐसी learning नहीं कि जो आज आपको याद हुई कल आप एकदम से भूल गए, हमारी short term memory में ही है, long term में गई नहीं, या we didn't learn anything. So it has to be relatively permanent. कुछ time तो stay करे. Change in behavior. Learning always brings about a change in behavior, relatively permanent, which stays for some time. Many of it stays for lifetime also, which is a result of practice or experience. That means कि हमने सीखा है उसको, वो reflex action नहीं है. We are not born with that kind of a thing. वो learning हमारे को inborn नहीं है. So that is, it is a result of practice or experience. So ये कुछ key terms हैं. So learning में क्या क्या चीजें हैं? एक तो you have to acquire something new. Means ये आपका एटीट्यूड हो सकता है, स्किल हो सकता है, कोई नई इंफॉर्मेशन हो सकती है, और मॉडिफाइंग द एग्जिस्टिंग. मॉडिफाइंग जो हमारे पास ऑलरेडी चीजें हैं, जो एग्जिस्ट कर रही हैं हमारी ब्रेन स्ट्रक्चर में या पर्सनैलिटी में, उनको हम मॉडिफाई करते हैं ताकि हम और बेटर हो जाए. इट मे बी अ रिजल्ट ऑफ अ सिंगल इवेंट और मल्टीपल एक्सपीरियंसेस, सिंगल इवेंट और रिपीटेड एक्सपीरियंसेस. ठीक है, तो एक कई बार वन इवेंट इज इनफ फॉर लर्निंग टू टेक प्लेस. उसका हम पे इतना इम्पैक्ट होता है दैट वी नेवर फॉरगेट दैट काइंड ऑफ अ लर्निंग. कई बार हम बार बार उसको रिवाइज करते हैं, रिपीट करते हैं, दैट इज हाउ वी रिमेम्बर. नाउ इट मेनी अ टाइम इट लास्ट अ लाइफ टाइम. That is, जो हमने लर्निंग की है वो लाइफ लॉन्ग लर्निंग है, दैट है दैट स्टेज फॉर अ लाइफ टाइम. ओके, सो इफ यू अंडरस्टूड दिस, आपको बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स इसके ऐसे हैं लर्निंग के जो विच यू वुड बी इन अ पोजिशन टू राइट योर सेल्फ. सो लेट अस कम टू
ऑल ऑफ देम. सो सबसे पहले हम अगर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें लर्निंग के, ओके, सो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लर्निंग. लर्निंग इज अ पर्पसफुल एक्टिविटी. पर्पसफुल क्यों कहेंगे? पर्पसफुल. जब हम कोई नया स्किल सीखते हैं या हमें किसी को हमने वी सॉ समबडी एंड वी लाइक्ड मे बी द वे द पर्सन ड्रेसेस अप और समथिंग एंड वी ट्राई टू डू द सेम थिंग्स विद अस. व्हाई? बिकॉज देयर इज सम पर्पस समवेयर दैट इज लीडिंग टू सम काइंड ऑफ सेटिस्फेक्शन. वो नीड्स भी हो सकते हैं दैट मे लीड टू अटेनमेंट ऑफ सर्टेन गोल्स. जैसे आपने कोई नया स्किल सीखा, कोई इंस्ट्रूमेंट बजाना सीखा, सो सम पर्पस हैज टू बी देयर. सो द फर्स्ट थिंग इज लर्निंग इज ऑलवेज पर्पसफुल. सेकेंड थिंग इज लर्निंग इज अ प्रोसेस एज वेल एज अ प्रोडक्ट. ओके, तो जो आपने लर्न करके सीखा सिर्फ वही लर्निंग नहीं है. जब आप वो सारी चीजें सीख रहे हो उस वो पूरा प्रोसेस भी लर्निंग है. सो लर्निंग इज अ प्रोसेस एज वेल एज प्रोडक्ट. देन लर्निंग इज ट्रांसफरेबल. ट्रांसफरेबल मीन्स आपने एक सिचुएशन में प्रॉब्लम सॉल्विंग करना सीखा या किसी सिचुएशन से डील करना सीखा, वेन यू कम अक्रॉस सिमिलर सिचुएशन तो आप उसी तरीके से उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करोगे. मेनी अ टाइम्स यू वुड सक्सीड. सो लर्निंग इज ट्रांसफरेबल. इवन वॉट यू लर्न इन द क्लासरूम दैट कैन बी अप्लाइड इन द रियल लाइफ सिचुएशन. दैट ऑल्सो मीन्स दैट इट इज ट्रांसफरेबल. ओके, देन लर्निंग रिक्वायर्स इंटरेक्शन. नाउ व्हाट डू आई मीन बाय सेइंग दैट लर्निंग रिक्वायर्स इंटरेक्शन? क्या हमेशा दूसरा पर्सन चाहिए आपको इंटरेक्ट करने के लिए, तभी लर्निंग होगी? इफ देयर इज नो अदर पर्सन कैन नो लर्निंग टेक प्लेस? नो. दिस मीन्स व्हेन यू से दैट लर्निंग रिक्वायर्स इंटरेक्शन, तो इसमें जो इंटरेक्शन है दैट मे बी विद अ पर्सन, दैट मे बी विद योर एनवायरमेंट. ओके, लाइक हम कंस्ट्रक्टिविज्म में मानते हैं that a child has to interact with the environment, then also he learns a lot. So when we say interaction, this interaction may be with the person or the environment. Agar aap passive ho, environment mein changes ho rahe, you remain passive, you will not learn anything. That is what I mean by saying that it requires interaction. Okay, learning is a lifelong process. It is a lifelong process. At what stage you can say ki learning has stopped? Does it stop ever? It doesn't. As long as we are alive, that is till death, we would keep learning. वो कोई बहुत सारी चीजें हो सकती है that we keep learning. Okay? So learning is basically a lifelong process. And then is learning is most of the times it involves problem solving. It involves problem solving. बहुत बार ऐसी situations होती हैं हमारी लाइफ में वेयर वी नीड टू सॉल्व द सिचुएशन, सॉल्व द प्रॉब्लम इन ऑर्डर टू कम आउट ऑफ इट. सो व्हेन वी आर सक्सेसफुल इन सॉल्विंग दैट प्रॉब्लम लर्निंग हैज टेकन प्लेस. एंड द लास्ट वन इज इट इज अ प्रोसेस ऑफ एक्वायरिंग इंफॉर्मेशन. व्हेन एवर एक्वायरिंग इंफॉर्मेशन. ओके, सो कुछ भी आपको नई इंफॉर्मेशन चाहिए, कुछ भी आप नई नॉलेज सीखना चाहते हो तो आपको लर्निंग होगी. यू वुड लर्न इन द प्रोसेस ऑफ एक्वायरिंग दैट न्यू इंफॉर्मेशन. ओके, सो विद दिस वी कम टू द इम्पोर्टेंस ऑफ लर्निंग विच अगेन शुड बी वेरी वेरी एविडेंट टू ऑल ऑफ यू. क्योंकि इन सब चीजों के बाद हम बता सकते हैं कि लर्निंग की इंपॉर्टेंस क्या है. सी लाइक आई टोल्ड यू, हम हमेशा लर्न करते रहते. इट कम्स सो नेचुरली टू अस एंड वी नेवर मेक एनी एफर्ट टू स्टॉप लर्निंग. दैट मीन्स कि लर्निंग हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. सो इम्पॉर्टेंस में आए, वाई डू वी कीप लर्निंग न्यू स्किल्स? हम कभी नए डांसिंग सीखना चाहते हैं, कभी म्यूजिक सीखना चाहते हैं, कभी किसी चीज के बारे में सुन लिया तो उसके बारे में और इन्फॉर्मेशन गैदर करना चाहते हैं. वाई ऑल दिस? सो लर्निंग हेल्प्स इन गेटिंग एक्सेस टू न्यू अपॉर्चुनिटीज. एग्री? न्यू अपॉर्चुनिटीज. जब भी आप कुछ लर्न करोगे तो आपके लिए और ज्यादा अपॉर्चुनिटीज ओपन हो जाएगी. जैसे मैंने आपको अभी डांसिंग का एग्जांपल दिया, तो कितनी अपॉर्चुनिटीज आपके लिए नई स्टार्ट खुल जाती हैं, ओपन हो जाती हैं. इट बिल्ड्स सेल्फ कॉन्फिडेंस. लर्निंग से हमेशा आपका कॉन्फिडेंस बेटर होगा. इट वुड लीड टू बेटर नॉलेज, हेंस बेटर कॉन्फिडेंस. हेल्प्स इन अडेप्टिंग टू लाइफ सर्कमस्टांसेस.
हम सीखते क्यों हैं? इसी पर्पस के लिए, अडेप्टिंग टू लाइफ सर्कमस्टांसेस. जो भी हमारी लाइफ के सर्कमस्टांसेस होते हैं उनको बेटर एडजस्ट करने के लिए वी वॉन्ट टू लर्न ओके न्यू थिंग्स. देन इट हेल्प्स इन फुलफिलमेंट ऑफ गोल्स. फुलफिलमेंट ऑफ गोल्स तो जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, जब हम कोई कोर्स करते हैं या जब हम कोई नई स्किल एक्वायर करते हैं, तो उसके जो हमारे गोल्स हैं वो सारे अटेन होते हैं बिकॉज ऑफ लर्निंग. इट हेल्प्स इन पर्सनल एंड प्रोफेशनल डेवलपमेंट. जब भी आप कुछ नया लर्न करोगे, पर्सनल डेवलपमेंट ग्रोथ तो आपकी होगी ही. एंड मेनी अ टाइम इट इज द प्रोफेशनल डेवलपमेंट. आप जिस प्रोफेशन में हैं उसके में आप जैसे टीचिंग में हैं, तो आप बहुत सारे कोर्सेज जो आपके इन सर्विस कोर्सेज हैं, यू टेक दोज कोर्सेज, यू लर्न बेटर थिंग्स, बेटर मेथड्स, टेक्निक्स, स्ट्रेटजीज, टीचिंग एज एंड सो ऑन, इवेल्युएशन मेथड्स फॉर योर प्रोफेशनल डेवलपमेंट. आप किसी भी प्रोफेशन में हैं, प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए यू हैव टू कीप ऑन लर्निंग न्यू थिंग्स. देन इट स्पार्क्स न्यू आइडियाज. जब भी आप कुछ लर्न करोगे तो उस चीज से रिलेटेड आपको भी कुछ आइडियाज आ सकते हैं जिनको यू कैन टेक अप फर्दर फॉर रिसर्च और फॉर एक्सप्लोरिंग. देन मेनी अ टाइम्स, सॉरी दिस इज नंबर सिक्स, देन मेनी अ टाइम्स लर्निंग चेंजेस आवर पर्सपेक्टिव. कभी हुआ है आपके साथ? हाउ? मान लो आप किसी चीज के बारे में बहुत ज्यादा बिलीव करते हो, या आपके कुछ सोचने का तरीका है कि दिस इज हाउ इट शुड बी डन, बट देन यू कम अक्रॉस न्यू थिंग्स और न्यू वे ऑफ डूइंग अ थिंग. दैट इज व्हेन वी चेंज आवर पर्सपेक्टिव. ओके, माई वे इज नॉट द ओनली वे और माई वे इज नॉट द करेक्ट वे. तो हमारा जो पर्सपेक्टिव है वो चेंज हो जाता है जस्ट व्हेन न्यू लर्निंग टेक्स प्लेस. ओके, देन नंबर ऑफ अदर्स ऑल्सो. सो नेक्स्ट इज लर्निंग हेल्प्स डेवलप लीडरशिप स्किल. जब आप लर्निंग करते हो तो यू डेवलप लॉट्स ऑफ नॉलेज, इंफॉर्मेशन, कॉन्फिडेंस, ग्रोथ, पर्सनल ग्रोथ एंड ऑल दैट. सो इट हेल्प्स इन, दिस इज नंबर 8, लीडरशिप स्किल्स. और लीडरशिप स्किल्स का क्या फायदा है कि आगे चल के ये स्किल्स जो है वो आप अपने आसपास के लोगों को, या वो लोग जिनमें ये स्किल्स नहीं है उनमें, यू कैन पास इट ऑन, यू कैन ट्रांसफर इट टू द अदर पीपल ऑल्सो. देन लर्निंग न्यू थिंग्स गिव्स अ फीलिंग ऑफ अकम्प्लिशमेंट. डोंट यू एग्री? जब भी आप कोई नई चीज सीखते हो, कोई नया स्किल सीखते हो, तो आप में सेंस ऑफ अचीवमेंट, सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट आता है, विच इन टर्न बूस्ट्स आवर कॉन्फिडेंस और हमें नई तरह की अपॉर्चुनिटीज को एक्सप्लोर करने में हेल्प होती है. एंड देन द लास्ट वन इज लर्निंग हेल्प्स. हम क्यों लर्निंग करते हैं? लाइक आई टोल्ड यू प्रीवियसली ऑल्सो, क्योंकि हमें डर होता है कि कोई नई सिचुएशन आएगी तो हाउ वुड वी डील विद दैट सिचुएशन. कोई नया चैलेंज आएगा तो हम उस चैलेंज के साथ कैसे डील करेंगे. दैट इज लर्निंग हेल्प्स वन अडेप्ट टू द अनएक्सपेक्टेड चेंजेस एंड कमिंग आउट ऑफ वन्स कंफर्टेबल कंफर्ट जोन. So adapt to or tackle unexpected changes जो हमारी लाइफ में हो सकते हैं उनके साथ हमें कैसे डील करना. That is what learning helps us. Okay, so now we come to relationship between teaching and learning. Teaching और learning में बहुत close relationship है. They are closely related to each other. We can say they are interconnected. ओके, सो हियर यू कैन सी टीचिंग फॉर्मल सेटिंग में, जैसे कि क्लासरूम है, टीचिंग इज व्हाट टीचर्स डू, लर्निंग इज व्हाट स्टूडेंट्स डू इन अ फॉर्मल सेटिंग. टीचिंग इन्वॉल्व्स इम्पार्टिंग इन्फॉर्मेशन एंड लर्निंग इन्वॉल्व्स रिसीविंग इन्फॉर्मेशन. दैट इज व्हाट स्टूडेंट्स डू. नाउ टीचिंग एज अ प्रोसेस नीड्स लर्नर. लर्नर्स या लर्नर, एटलीस्ट वन लर्नर हैज टू बी देयर फॉर टीचिंग टू टेक प्लेस. लर्निंग में अकर विद और विदाउट टीचिंग. इट्स नॉट ऑलवेज दैट समबडी इज टीचिंग अस दैट वी लर्न. वी लर्न फ्रॉम इन सो मेनी सिचुएशंस. हाँ, ऑफकोर्स वी लर्न व्हेन टीचिंग इज फॉर्मल टीचिंग इज टेकिंग प्लेस. टीचिंग इन्वॉल्व्स गिविंग यूजफुल फीडबैक. दैट इज टीचर्स की जो एक्टिविटी है दैट इन्वॉल्व्स ऑब्जर्विंग, फाइंडिंग वेदर द चाइल्ड इज गोइंग और द स्टूडेंट इज गोइंग इन द राइट डायरेक्शन एंड देन गिविंग दैट फीडबैक टू द स्टूडेंट्स, विच हैज टू बी यूजफुल.
बच्चे की बेटरमेंट के लिए वो होना चाहिए एंड लर्निंग इन्वॉल्व्स प्रोसेसिंग एंड अप्लाइंग दैट फीडबैक सो दैट बेटर लर्निंग टेक्स प्लेस. नाउ इनके साथ साथ बोथ इन्वॉल्व रिफ्लेक्शन. ठीक है, इनके साथ साथ देयर इज ऑल्सो रिफ्लेक्शन दैट बोथ कैन टेक हेल्प फ्रॉम. अ टीचर कैन टीचिंग में भी रिफ्लेक्शन हो सकती है फॉर द बेटरमेंट एंड लर्निंग में भी रिफ्लेक्शन हो सकती है. लाइक आई टोल्ड यू, बहुत बार हमारे पर्सपेक्टिव चेंज होते हैं, बहुत बार हम लाइफ लॉन्ग लर्निंग होती है, बहुत बार हम टिल द एंड ऑफ आवर लाइफ वी कीप ऑन लर्निंग. सो रिफ्लेक्शन दैट इज व्हाट आई थिंक इज दैट करेक्ट और डू आई नीड टू चेंज माय ओपिनियन एटीट्यूड हैबिट्स. हैबिट्स का बहुत बार होता है. सो बोथ ऑफ देम नॉर्मली हैव सिमिलर ऑब्जेक्टिव्स. जब एक क्लासरूम सेटिंग में टीचिंग एंड लर्निंग इज टेकिंग प्लेस बोथ ऑफ देम आर ट्राइंग टू अटेन द सिमिलर ऑब्जेक्टिव. दोनों के गोल्स सेम होते हैं, दोनों के रोल्स अलग अलग हैं बट ऑब्जेक्टिव्स गोल्स सिमिलर हैं. एंड लास्टली द वो था कॉम्प्लीमेंट्री टू ईचर. कॉम्प्लीमेंट्री कि हाँ टीचिंग अच्छी होगी तो लर्निंग ऑटोमेटिकली अच्छी होगी एंड गुड लर्निंग जो है वो हम हमेशा स्क्राइब कर सकते हैं गुड टीचिंग को. ओके, सो दैट इज अबाउट लर्निंग एंड टीचिंग, नेचर, रेलिवेंस एंड रिलेशनशिप. हमने देखा कि कंसेप्ट क्या है टीचिंग का, हाउ इम्पॉर्टेंट इज टीचिंग. देन वी टॉक्ड अबाउट लर्निंग, लर्निंग का कॉन्सेप्ट क्या है, उसकी इम्पॉर्टेंस क्या है, वाई डू वी कीप लर्निंग इन आवर लाइफ. एंड फाइनली वी टॉक्ड अबाउट द रिलेशनशिप बिटवीन टीचिंग एंड लर्निंग, क्योंकि टीचिंग को अलग से एक कंसेप्ट पढ़ के और लर्निंग को अलग से एक कंसेप्ट पढ़ के हमारी नॉलेज पूरी होलसम कभी नहीं होगी अनटिल एंड अनलेस वी लर्न व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन टीचिंग एंड. सो आई होप दिस वॉज यूजफुल टू यू. इफ यू हैव एनी क्वेरीज ऑलवेज फील फ्री टू आस्क इन द कॉमेंट्स एंड लाइक एंड सब्सक्राइब टू दिस चैनल. थैंक यू.